लो जी, पहुंच के वर्कशॉप। फ़ोन हो गया था बंद, 1% बैटरी रह गई थी। बंद नहीं होता, मतलब 1% बैटरी रह गई थी, तो इसलिए मेरे रास्ते का ब्लॉग तो किया नहीं। लेकिन अभी पहुंच गए वर्कशॉप, अभी कोई चक्कर नहीं, पहुंचते हैं और बाकी का कंटेंट दिखाते हैं आप सभी को।